अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे नईम शाह आज की एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो में हमारे पास ये 12 वोल्ट की जो बैटरी है, वोल्टा कंपनी की अभी जो है हमने इसको रिपेयरिंग करते हैं। और ये देखें, अभी जो है इसका एक वायर जो है ये देखें ये ठीक है, और दूसरी वायर के जो सिस्टम है इसका ये बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अभी जो है हमने इसको रिपेयरिंग करते हैं, और रिपेयरिंग करने का आपको तरीका इस तरह बताने जा रहे हैं कि आप इसको घर में भी रिपेयरिंग कर सकते हैं। इसकी वायर अगर टूट जाए या ख़राब हो जाए तो आपने इसको घर में किस तरह रिपेयरिंग कर सकते हैं। हमारी वीडियो को स्किप नहीं करना, हमारी वीडियो अंत तक लाजमी देखना। आपको मुकम्मल तरीका इस वीडियो में बताएंगे कि आप इसको किस तरह अपने घर में आप रिपेयरिंग कर सकते हैं। ये देखें, आपके पास छुरी वगैरह या ब्लेड कोई भी चीज़ हो, उसके साथ आपने इसकी वायर जो है ये बिल्कुल छोटी सी आपको ये नज़र आ रही है, आपने इसको छीलना है किसी भी चीज़ के साथ। आपने इसको इस तरह इसको छील देना है अच्छे तरीके से, इसकी वायर सामने नज़र आ जाए। इसको टेस्टर वगैरह किसी भी चीज़ के साथ आपने इस वायर को अच्छे तरीके से इसको आपने इस तरह बिल्कुल ऊपर से आपने इसको वाज़ेह सफा करके, और उसके बाद फिर आपने इसको सोल्डरिंग करना है। सोल्डरिंग करने के बाद थोड़ी सी ऊपर कली लगानी है, और कली लगा के उसके बाद फिर हम इसके साथ एक वायर को लगाते हैं। और वायर को लगाने के बाद ये देखें, अभी जो है हमने इसके साथ कोई एक वायर जो है उसका हम थोड़ा सा पीस लेंगे, और लेके फिर हमने इसको इसके साथ इसके बराबर नहीं करनी, इसे थोड़ी सी वायर को लंबी करना है। लंबी करने का आपको फ़ायदा बताएंगे कि लंबी करने से हमें इसकी क्या ज़रूरत पड़ेगी। ये देखें, अभी जो है इस वायर को हमने इतना थोड़ा सा और ज़्यादा लंबा करके, ये देखें इस वायर सामने थोड़ा लंबा ज़्यादा किया है, और उसके बाद फिर हम इसको यहाँ से काट देंगे, और उसके बाद फिर हम इसको छील के इसकी वायर को जो है ऊपर से छीलेंगे, और उसके बाद फिर हम इसको सोल्डरिंग करते हैं। आपने कोई भी हार्ड वायर कोई भी नहीं लगानी, बिल्कुल आपने नॉर्मल तार जो है वायर आपने वो डबल करके लगा देनी है, जिससे आपका ये जो वायर है ये दोबारा से इसका जो सोल्डरिंग करेंगे इसके साथ इसका टूटने वाला सिस्टम भी ना हो, और इसका सोल्डरिंग भी जो है वो अच्छे तरीके से हो जाएगा। अभी जो है इसके अंदर ये देखें 3-4 वायर आपको ये नज़र आ रही हैं। हमने इन सब वायर को जो है छील के, और उसके बाद फिर हमने इसको सोल्डरिंग करना है। ये बिल्कुल नॉर्मल तार है, इसके अंदर जो इसकी वायर है वो तो अच्छी है, पर इसके जो ऊपर रबड़ है वो बिल्कुल हल्की है। देखें, इससे आपका ये जो यहाँ पे हम इसका पॉइंट लगाएंगे उस जगह पे ये वायर फिर दोबारा से ये मसला नहीं करेगी, दोबारा से ये टूटेगी नहीं। और इसको छीलेंगे, और छीलने के बाद फिर हम इसको लगा के उसके बाद हम चेक भी करेंगे कि क्या हमारी जो ये बैटरी है DC 12 वोल्ट की ये डेड हो गई है, कि इसमें कोई मसला प्रॉब्लम है कि नहीं, वो भी हम इसको चेक करेंगे। अभी जो है हम इन सब वायर को एक जगह पे करके हम सोल्डरिंग करते हैं। ये जो वायर है आपने इसको आगे से इसको आपने बिल्कुल सब वायर को एक जगह पे करके, उसके बाद आपने इसके दोनों साइडों पे आपने पेस्ट लगानी है। ये वाली जो है ये पेस्ट है, आपने इसको लगाना है, और उसके बाद फिर आपने सोल्डरिंग करना है। इससे सोल्डरिंग जो है वो बिल्कुल सही और मज़बूत रहती है ये लगाने से।
अभी जो है हमने इसकी वायर को जो है हम इसको इसके पॉइंट के साथ हम इसको सोल्डरिंग करते हैं, और सोल्डरिंग करने के बाद फिर जो है हमने इसको चेक भी करना है। अभी जो है हमने इसके ऊपर टाइप लगाना है। अभी जो है हमने इसके ऊपर जो है ये टाइप को लगाना है। इन दो वायर जो है इन वायर दोनों के ऊपर हम अच्छी तरीके से लगाते हैं, जिससे हमारी जो ये दोबारा से ये वायर टूट भी न जाए। ये देखें, ये देखें। अभी जो है हमने इसके ऊपर टाइप लगा दिया है, और उसके बाद फिर जो है हम इसके यहाँ पे भी हमने इसके थोड़ा सा ऊपर अभी इसके ऊपर हमने इसको लगा के इसको इस जगह पे टाइट करते हैं, और टाइट करने के बाद फिर हम इसको साथ इसके 12 वोल्ट का जो है हम DC 12 वोल्ट का बल्ब लगा के हम इसको फिर चेक करते हैं। ये देखें, अभी जो है हम इसके बाद इसके साथ अभी जो है हम इसको बल्ब लगाते हैं। ये DC 12 वोल्ट का बल्ब है। अभी जो है हम इसको लगा के फिर हम इसको चेक करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ये देखें, ये प्लस का है और ये माइनस का है। अभी जो है हम इसको हमारी जो बैटरी DC की है 12 वोल्ट की, ये बिल्कुल ओके होगी। इसमें कोई मसला प्रॉब्लम नहीं है। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। नेक्स्ट वीडियो की इंतज़ार करना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। तमाम दोस्तों को ईद मुबारक हो।